बार की बात है, एक छोटी सी चींटी थी जिसे सब कुछ जानने की बहुत चाह थी। एक दिन उसने आसमान की ओर देखा और पूछा, ये पानी गिरता क्यों है? तभी एक बूंद नीचे गिरी और बोली, मैं बादल का हिस्सा थी, मैं ऊपर भाप बनकर गई थी, अब वापस आई हूं, बूंद ने बताया। चींटी मुस्कुराई, मतलब तुमने आकाश की यात्रा की, ज्ञान छोटा हो या बड़ा, जब मन में जिज्ञासा हो, हर बात में जादू छुपा होता है।